अस्सलाम वालेकुम गाइस, लेगी मिनी ड्राइविंग लेंस विदाउट फैन इस वक्त स्टॉक में आ गया है। प्योर वाटरप्रूफ है जिसके साथ स्विच फ्री होता है। आई डेमो दो ले जी, डेमो आ गया जी मिनी ड्राइविंग लेंस का जिस विदाउट फैन के साथ। जबरदस्त लाइट है, जबरदस्त थ्रो है। लाइट आप थ्रो देखें, क्या बात है, जबरदस्त लाइट है, जबरदस्त थ्रो है। आप इसके ओरिजिनल देख सकते हैं, येलो कलर जी, डबल कलर है, स्विच के साथ है, स्विच इसके साथ फ्री है। जैसा कि आप देख रहे हैं, रोड विजिबिलिटी आय हाय हाय हाय, क्या बात है। एक पॉइंट हाई है और एक पॉइंट लो है, व्हाइट कलर के अंदर है जैसा कि आप देख रहे हैं। जबरदस्त थ्रो है, जबरदस्त लाइट है। जल्द से जल्द अपना ऑर्डर करें ताकि प्रोडक्ट खत्म ना हो जाए। अल्लाह हाफिज़।